आपको ड्राई कफ है, एलर्जिक सिम्टम्स है, गले में खराश है, कोल्ड है, तो बेनाड्रिल एक बेहतरीन कफ सिरप है। दोस्तों, बेनाड्रिल कफ सिरप के अंदर डाइफेनहाइड्रामीन होता है जो कि एंटी हिस्टामिन होता है, यानी कि ये एलर्जेटिक सिम्टम्स को दूर करता है, जैसे कि स्नीजिंग को। और जो अमोनियम क्लोराइड इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है, एक्सपेक्टोरेंट होता है, यानी कि ये थिक म्यूकस जो ब्रोंक्यूल्स में होता है उसको लूज़ करके बाहर निकालता है। जो सोडियम सिट्रेट होता है ये म्यूकोलाइटिक होता है, जो म्यूकस को ढीला करता है ताकि म्यूकस आसानी से बाहर निकल जाए। मेंथोल जो होता है ये थ्रोट के अंदर कूलिंग और सूथिंग इफेक्ट देता है। थैंक यू सो मच।